तो दोस्तों आज हम लैपटॉप के ऊपर एक ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट देकर देखेंगे, जिससे हम पता कर सकते हैं कि हमारी स्पीड कितनी बन रही है। तो चलिए हम अपने टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमने की स्ट्रोक 261 किए हैं, राइट स्ट्रोक्स 259 किए हैं, रॉन्ग स्ट्रोक्स 2 किए हैं। एरर रेट हमारा 0 है और ग्रोस वर्ड पर मिनट हमारी 52 की स्पीड आई है। और जो हमारी नेट स्पीड है वो 51 वर्ड पर मिनट की आई है। एक्यूरेसी हमको 99% मिली है और टाइमिंग 1 मिनट का टेस्ट था। तो आप भी ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो अपने फ़ोन के ऊपर भी दे सकते हैं किसी भी वेबसाइट पर। धन्यवाद।